ओम श्रीकृष्ण परमात्मने प्रथम डाव्या नागपुडीने श्वास घेऊन उजव्या नागपुडून सोडावा आणि नंतर उजव्या नागपुडीने श्वास घेऊन डाव्या नागपुडीने सोडावा याप्रमाणे एकाग्र चित्त होऊन प्राणायाम करावा प्राणायाम ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय हे हाजरो देवतांना नमस्कार करा हे देवता अभिवंदनम ओम श्रीमन महा गणधिपतये नमः ओम श्री लक्ष्मी नारायण अभ्यन नमः ओम श्री उमा महेश्वराभ्यन नमः ओम श्री वाणी हिरण्य गर्भाभ्यन नमः ओम श्री शची पुरंदर नमः ओम माता के चरण कमलेभ्यो नमः ओम इष्ट देवताभ्यो नमः ओम गुरु देवताभ्यो नमः शिवभ्यो देवता ओम अम श्री गुरुदेव नमः ओम ग्राम श्री मोदकेश्वर महागणपतये नमः श्री जगदम्बा भद्रकाली देवये नमः स्थान देवता श्री सद्गुरु दत्तात्रेयय नमः श्री गंगा गोदावरी देवये नमः ओम वास्तुदेवताभ्यो नम ओं सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नम ओं सर्वेभ्यो ब्रहायुरस्तु हाथ जोड़ा वे सुमुखश्च स्थैकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्ननाशो गणाधिपः धूम्रकेतुल गण अध्यक्षो भालचन्द्रो गजाननः द्वादशे विद्या बलन्देव बलन्तदेव लक्ष्मीपतेते गृयुगम स्मरामि अधिकार्थसाधिके शरण्ये त्रं गौरी नारायण नमोस्तुते

त्यात दक्षता ठेवाव्या कल्प हा हस्ते सर्व भाजी कोठारे म्हणते कल्याण हेतवे कल्याण हेतवे ते संस्कृती संवर्धनाथ संवर्धनाथ ममच बबच पुण्यफल पुण्यफल प्राप्तये प्राप्तये सर्वविध सर्वविध अभ्युदय अभ्युदय पुण्य पावन पुण्यपावन पुण्यपावन हरिहरात्मक हरिहरात्मक जनस्थन क्षेत्रे जलस्थान्त्रेन गणपति नमस्कार महागणपतिस्मरण वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्त निर्विघ्नम् कुरु मे देव सर्वकारिन्तु धनम् ध्यानम् आद्य स्वच्छलसंकुल वसना पद्मासनस्थम् हस्तन्यस्तवराभयाभ्य कलशाम्बाकेन्दुकोटिप्रभाम् भूषण गन्धमाल्यरुचिरां चारुप्रसन्नाननां श्रीगङ्गाधनिवरी श्रीगङ्गागोदासनम् अहो असा विचारानि नदीपात्रात् शोडामि पाद्यम् श्री गङ्गागोदावर्यै नमः पाद्यं समर्पयामि कळीत गंध अक्ष फूल श्री गोदावरी मातेला आचमन म्हणून तीन पळ्या पाणी द्यावे मातेस गंध अक्षत फुल इत्यादी व्हावे तसेच महिलांनी हळद कुंकुम श्री गंगा महा नम धूपमाघ्रापयामी दीप श्री गंगा गोदावरी दीपं नैवेद्यं ॐ प्राणाय स्वाहा ॐ उदानाय स्वाहा ॐ समानाय स्वाहा ॐ ब्रह्मणे नमः श्री गंगा गौदावे नमः नैवेद्यं समर्पयामि गोदावरी माते नमः यथाशक्ति दक्षिणा समर्पित करामि दक्षिणाम

प्रदक्षिण मिलित मिलित उपचार द्रव्यैः उपचार द्रव्यैः कृत श्री गंगा गोदावरी श्री गंगा गोदावरी देवता देवता प्रियता प्रियता नब विघ्न है उसका नाश हो जाए गोदावरी मैया का जो प्रदूषण हो रहा है गोदावरी मैया प्रदूषण मुक्त हो जाए और ये प्रदूषण क्यों हो रहा है क्योंकि मनुष्य समाज का मन प्रदूषण अपने दोनों हाथ ऊपर कीजिए और हमारे पीछे भक्तिपूर्वक और जोर से हरिणाम का उच्चारण कीजिए सब लोग बोलेंगे हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे बहुत बहुत धन्यवाद आप सब आपका कीमती समय निकाल के आज माँ गोदा दी के आरती के लिए पधारे विशेष रूप से आज के यजमान यजमान मनोज कुमार जी विनय कुमार जी सुखजीत जी कौर वत्सल जिंदाल धन्यवाद देना चाहेंगे स्वागत देना चाहेंगे जोरदार तालियों के साथ आज विश्व जल दिन है और हम गोदा मैया के तट पे हैं और जल ही जीवन है इसलिए आज हम सब मिलके आज विश्व जल दिन के उपलक्ष्य में गोदावरी के लिए प्रतिज्ञा करेंगे मैं सारे भाविकों से अनुरोध करता हूँ आप सब अपना हाथ जोड़िए और यह प्रतिज्ञा को जो मराठी में है मेरे पीछे सब आज विश्व दिनी मी पाने बचत व पट कसरे ने वापर करने शपथ घेता है शासनाला आवश्यक असलेली मदत मी पालन करायचा प्रयत्न करीन ह्या पवित्र गोदावरीमध्ये मी कोणतेही गोदावरी कचरा प्लास्टिक किंवा तत्सम वस्तू टाकून प्रदूषित करणार नाही गोदावरीच्या उपनद्या गोदावरी धनेटी लक्षा ठेवेंगे तो हम सबसे अनुरोध करते हैं हम जब माँ गोदावरी के सेवा के लिए यहाँ पे आते हैं तो हमारा सबसे बड़ा जो लक्ष्य है वो गोदावरी को निर्मल करना और सजल करना निर्मल करेंगे हम गोदावरी को भी कचरा नहीं डालेंगे प्लास्टिक नहीं डालेंगे घर का कोई भी फ्रेम है कुछ भी नहीं डालेंगे इसमें और सजल करने का मतलब है कि गोदावरी में कोई भी दूषित जल न जाए जो बारिश का पानी है उसके लिए उपाय योजना करें और कम से कम जल का इस्तेमाल करें, ताकि गोदावरी अविरल भी रहे सजल भी रहे और निर्भर भी रहे सब लोग जोर समझेंगे गंगा गोदावरी मैया की हम सबका परम सौभाग्य है हमारा जन्म धर्म भूमि भारत भूमि में हुआ है और हमारे सनातन धर्म का साथ भगवान श्री कृष्ण गीता में अर्जुन को समझाते हैं ये यथा मम ममोवर्तमान दे मनुष्य पार्थ सर्वश भगवान श्री कृष्ण समझाते अर्जुन को जो जिस भाव में मुझे शरण में आता है उसी भाव से मैं उससे आदान प्रदान करता हूँ और कोई कंस बन के मेरे सामने आता है तो मैं काल बन के आता हूँ कोई काम वासना से रावण बन के आता है तो मैं राम बन के आता हूँ कोई भक्त और सेवक बन के हनुमान बन के आता है तो मैं उसका उद्धार करके उसकी ख्याति पूरे विश्व में फैलाता हूँ जो मैं जो, जो मार्ग सबको दिया है उसी मार्ग का लोग पालन करते हैं और मेरे आज्ञा का धर्म के अनुरूप पालन होता है तो हम सबका परम कर्तव्य है हमारे सनातन धर्म का जो सारे भगवगीता इसको जाने समझे और अपने जीवन में उतारे आज जब हम गोदावरी आरती में भाग लेंगे तो इसी संकल्प के साथ भाग लेंगे अखंड भारत के निर्माण के लिए रोज हम सनातन धर्म का कुछ न कुछ पालन जरूर करेंगे भले वो गौ सेवा हो गंगा सेवा हो गुरु सेवा हो गीता सेवा हो राम नाम की सेवा हो अपने माता पिता की सेवा हो या हमारे इष्ट देव की सेवा हो कुछ न कुछ सनातन धर्म का पालन हम रोज करेंगे इसी संकल्प के साथ हम सब मिलके गोदावरी यात्री में भाग लेंगे जल्द से जल्द हमारा ज्ञान वापी मंदिर हम भक्तों को मिल जाए हमारे कन्हैया की जन्मभूमि मथुरा जन्म स्थान फिर से हम भक्तों को मिल जाए ताकि हमारी सेवा वहाँ पे शुरू हो जाए इसी संकल्प के साथ हम सब मिलके के माँ गोदावरी के आरती में भाग लेंगे माता गोदावरी हमारी माता नहीं हम सब की माता है और ये आरती केवल राम तीर्थ गोदावरी सेवा समिति की नहीं समस्त भारतवासियों की है हम तो आपको आह्वान करते हैं जिनको भी गोदावरी आरती सेवा में भाग लेना है आरती करना सीखना है मां गोदावरी को प्रदूषण मुक्त करने के लिए अपना योगदान देना है उनको हम फ्री टनिंग